भाई पानी धीरे धीरे डालना। चलो अब कपड़े धो लेता हूँ। भाई जल्दी जल्दी ईंटें ला। ये ले इतनी सारी ईंटें। अबे साले मैं दीवार बना रहा हूँ और तू दीवार से ईंटें ला रहा। अरे यार ये मिट्टी कितनी भारी है। अबे साले मिट्टी मेरे ऊपर क्यों फेंक रहा। भाई इस मटके को धीरे धीरे उतारना। भाई टीवी को धीरे धीरे लेकर जाना।